Hello everyone, welcome to our YouTube channel. We are discussing Class 8 Odisha Adarsh Vidyalaya CBSE Science and CRT book chapter number 6 Reproduction Animals. In this video, we will continue from Story of Dolly the Clone. Before starting the video, a small information for you. Information is to attend our doubt clearing class. You can send WhatsApp message your class name, your OAV name, block name and district name to our WhatsApp mobile number 6372482818. The doubt clearing class is a free online class for which you need not to pay money, and these are held on every Sunday and on every government holidays through Google Meet or Zoom workshop. So now let's start the video. Cloning is the production of an exact copy of a cell, any other living part, or a complete organism. So what is cloning? First of all, किसी समरूप कोशिका या किसी अन्य जीवित भाग अथवा संपूर्ण जीव को कृत्रिम रूप से उत्पन्न करने की प्रक्रिया क्लोनिंग कहलाती है. क्लोनिंग मीन्स यह एक एक्जाक्ट कॉपी बनैबा गोटे सेलर किंबा कौन सी शरीर अंग किंबा गोटे संपूर्ण जीव को जदि बनैबा ताहले ताहाकू क्लोनिंग बोली कहा जाए. नाउ वी आर डिस्कसिंग अबाउट स्टोरी ऑफ डॉली द क्लोन. ई डॉली गोटे शिप थिबो मेंढा आउ सेटा गोटे क्लोन हेथिबो. ओके माने ताहाकू आमे बनै जंती एक्जाक्ट कॉपी भाबरे. Cloning of an animal was successfully performed for the first time by Ian Wilmot and his colleagues at the Roslin Institute in Edinburgh, Scotland. Scotland देशर एडिनबर्ग रे थिबा रसलिन इंस्टीट्यूट रे आयन विलमट एवं तांकर जो बंधु माने एकाठी मिली मिसिकी से माने सर्वप्रथम वर्ल्ड रो क्लोनिंग ऑफ एनिमल्स सफलतार सहित बनाइथिले. फास्ट ऑफ ऑल आमको एवं जी डिस्कस कले व्हाट इज क्लोनिंग पड़ो यू ए जाए या अंडरलाइन करदे आ मन रखा. ओके क्लोनिंग हूँ प्रोडक्शन ऑफ एक्जाक्ट सेम कॉपी गोटे इक्वाल कॉपी गोटे सेल रही पार कि गोटे पार्ट ऑफ लिविंग गोटे लिविंग पार्ट हो पार कि गोटे कंप्लीट ऑर्गेनिज्म हो पार. एवं तापर ये भी अंडरलाइन करवा आयान विलमट आउर कलिग्स मान द्वारा किपर सफलतार सहित प्रथम क्लोन बना जाता आउटा रसलिन इंस्टीट्यूट ऑफ एडिनबर्ग स्कॉटलैंड रे. नेक्स्ट दे सक्सेसफुली क्लोन्ड ए शिप नेम्ड डली. से मैंने सफलतार सहित गोटे शिप रो क्लोन बनते ता ना देते डली. डली वाज बोर्न ऑन 5th July 1996 एंड वाज फर्स्ट मामल टू बी क्लोन्ड. डॉली ये जन्म होता 5th July 1996 रे एवं ये सर्वप्रथम मामल होता क्लोन हेबारे. ये फिगर नंबर 6.13 सी रे देछि देखा ये डॉली दिस इज डॉली आउ ए दु जण पेरेंट्स हेथिबे. कंटिन्यू करिया क्लोन केमदी करा जाए. ओके ए क्लोन करिवा प्रोसेस रे देखिबा. During the process of cloning, Dolly, a cell was collected from the mammary gland of a female fin dorsate sheep. गोटे फीमेल फिन डॉर्सेट शिप ठारू यह एक प्रजाति. ओके गोटे स्पेसीज कहीपर जो शिप रो तो यार मामारी ग्लैंड रो गोटे सेल को कलेक्ट करागला. मामारी ग्लैंड को हिंदी में स्तन ग्रंथि कहते हैं, ओडिया रे स्तन ग्रंथि कहीपर. जो थ्रू से मिल्क पी था मिल्क फीडिंग कर यंग वन्स मान को. देख ये गोटे वर्ड आसाला द फास्ट मामल. ये मामल को हिंदी रे स्तनधारी कह जाए, ओडिया रे स्तन्यपायी कह जाए. माने जो एनिमल्स माने तांकर स्मॉल जो यंग वन मान को से माने मिल्क फीडिंग करांती बा क्षीर पी था से मामल कह जाए. तो ये गोटे मामल थिला एवं तार मामारी ग्लैंड रू गोटे सेल को कलेक्ट करागला. राइट मामारी ग्लैंड राइट एटा जो ठारू से क्षीर पी था. अच्छा ये जो मामारी ग्लैंड ये रेस्पॉन्सिबल होता है मिल्क सिक्रेशन रे क्षीर तैयारी करिवारे. सेठू सेल अणागला. नेक्स्ट simultaneously an egg was obtained from a Scottish blackface ewee. ewee means female sheep. से समान समय कौन करागला ना गोटे स्कटिश ब्लैकफेस यूवी यही जातिर गोटे शिप रु
एग सेल को कलेक्ट करागला देख ये पिक्चर ये दुटा तक पिक्चर दिखाई फर्स्ट वन इज फिंडर सेट शिप दिस वन देन सेकेंड वन इज स्कॉटिश ब्लैक फेस यूवी यहाँ यार फेसटा ब्लैक अच्छी तो ये ब्लैक फेस यूवी रो गोटे एग सेल निगला आउ यार जो तार मामारी ग्लैंड रु गोटे सेल को कलेक्ट करागला नेक्स्ट तापर कौन करागला द न्यूक्लियस वाज रिमूव्ड फ्रॉम द एग जो एग भितर जो न्यूक्लियस थाए सपोज दिस इज एग इटा गोटे सेल यूनिसेलुलर या मिडिल रे थाए न्यूक्लियस ये न्यूक्लियस को संपूर्ण एटू बाहर कर दिया गला ओके नेक्स्ट से जगह से जो मामारी ग्लैंड रु जो कलेक्ट कराइला जो सेलटा से सेल रो न्यूक्लियस को सेठी इम्प्लांट कर दिया गला देन द न्यूक्लियस ऑफ द मामारी ग्लैंड सेल फ्रॉम द fin dorsal sheath was inserted into the egg of Scottish blackface ewee whose nucleus had been removed. तो यार जो एग सेलटा निया ताहार न्यूक्लियस को काढ़ी देकी यार न्यूक्लियसटा सेठी इम्प्लांट कर दिया गला नेक्स्ट एबे से सेलटा को जो थे न्यूक्लियसटा काढ़ी की मामारी ग्लैंड न्यूक्लियस लगे दिया से न्यूक्लियसटा को ओभार जो यूटेरस रे ताको इम्प्लांट कर दिया हबो नेक्स्ट विल कंटिन्यू द न्यूक्लियस वाज रिमूव्ड फ्रॉम द एग देन द न्यूक्लियस ऑफ मामारी ग्लैंड सेल फ्रॉम द fin dorsal sheath was inserted into the egg of the Scottish blackface ewee whose nucleus had been removed ऐसे हम देखिले the egg thus produced was implanted into the Scottish blackface ewee वर्तमान से एग सेलटा को एग सेलटा या ठारू कलेक्ट कराइला देखो ये ब्लैक फेस यूवी ठारू तार एगटा को तार जो यूटेरस रे इम्प्लांट कर दिया गला यूटेरस रे इम्प्लांट एवं हे जो सेलटा को आमे एबे इम्प्लांट कले ता भितरे जो न्यूक्लियसटा अछि हे न्यूक्लियसटा आना जाइछि मामारी ग्लैंड सेल रो नेक्स्ट डेवलपमेंट ऑफ दिस एग फ्लोड नॉर्मली एंड फाइनली डॉली वाज बोर्न एबे ये जो सेलटा आम रखिले से जो एम्ब्रायो आम पढ़ी आगु जाइगोट रु एम्ब्रायो रु पुणी फटस रु सी जो एम्बेड हो जाए यूटेरस वाल रे तापर जो गोटे पार्टिकुलर पलि आसे टाइम पीरियड से जन्म हो जाए दो डॉली वाज गिवन बर्थ बाय द स्कॉटिश ब्लैकफेस यूवी इट वाज फाउंड टू बी एब्सोल्युटली आइडेंटिकल टू द fin dorsal sheath फ्रॉम व्हिच द न्यूक्लियस वाज टेकन देख जहाँ ठारू न्यूक्लियस को अणा जाता मामारी ग्लैंड रु सेटा थिला fin dorsal sheath ये fin dorsal sheath रो सबुतक गुण या पाखरे थिला कैरेक्टरिस्टिक्स किंतु आस्टोनिशिंगली आश्चर्य भाव में जो ब्लैक फेस वाला जार एग सेल थिला तार कौन भी गुण ता रहा नहीं सिंस द न्यूक्लियस फ्रॉम द एग ऑफ द स्कॉटिश blackface ewee was removed Dolly did not show any characteristics of Scottish blackface ewee ये जो स्कॉटिश ब्लैकफेस यूवी जहाँ थ्रू आम एग आनी एग सेलटा जेहेतु तार न्यूक्लियसटा काढ़ी दिया से यार कौन भी कैरेक्टरिस्टिक्स या देहरे रहा नहीं डॉली वाज ए हेल्दी क्लोन ऑफ द fin dorsal sheath and produced several offsprings of her own through normal sexual means normal sexual reproduction डॉली करि पारला डॉलीटा फीमेल थिला आउ से जो जन्म होला तापरे से सेवेराल ऑफस्प्रिंग्स को जन्म देला सेक्सुअल रिप्रोडक्शन रे अनफॉर्चुनेटली सेक्सुअल रिप्रोडक्शन मीन्स एठी से जो मेल गैमेट और फीमेल गैमेट रो फ्यूजन हेतिबो सेही प्रोसेस रे ये पुनी छोटो ऑफस्प्रिंग को जन्म देला किंतु तार निजर जन्म केमति हेतिला ना ये गोटी एग सेल आ गोटी से जो मामारी ग्लैंड सेल रो न्यूक्लियस रो जन्म हेतिला अनफॉर्चुनेटली डॉली डाइड ऑन 14th February 2003 ड्यू टू ए सडन लंग डिजीज गोटे लंग डिजीज लंग मीन्स फेफड़ा इन हिंदी ओडिया रे फुसफुस बोली कहुए से किसी डिजीज होगा जहाँ आम ब्रीदिंग करता जोटा चेस्ट रिजन रे थाए आउ से लंग्स डिजीज रे से मृत्युवरण करथिला 14th February 2003 रे माने जति डिस्कशन कले या संबंध में किसी एक्स्ट्रा डिस्कशन करिया देखा कौन है आम एपर्यंत जो सेक्सुअल रिप्रोडक्शन देखिले गोटे था मेल गैमेट देख मुझे लिखली मेल गैमेट GAMET आ गोटे फीमेल गैमेट FEMALE गैमेट GAMET अच्छा ये मेल गैमेटा यहाँ हूँ स्पर्मटा जानी SPERM एटा यूनिसेलुलर
आउ एपटे था एग इजी एग एटा भी यूनिसेलुलर थाए। आमे एबे जो देखले क्लोन सेठी कोन करा है देख एई पट फीमेल गैमेट एग अणा जाइए एग भितर जो न्यूक्लियस अच्छी से न्यूक्लियस टाक बाहर कर दिया जाइए आउ एई पटे मेल गैमेट न आनिकी ए जगह आमे सोमाटिक सेल नहीं आसचंती। ओके ये सोमाटिक सेल कौन बुझा देख ये जो स्पर्म SPERM आउ एग एगुड़ा को कहा जाए एगुड़ाक ह्यूमन बीइंग रो जो बॉडी रे एगुड़ाक जर्म सेल कहा जाए GERM जर्म सेल CELLS जर्म सेल्स माने द सेल्स व्हिच टेक पार्ट इन द प्रोसेस ऑफ रिप्रोडक्शन प्रोसेस रे जो सेल माने अंशग्रहण करते जर्म सेल कहा जाए सेगुड़ा कहते स्पर्म आउ एग। ये स्पर्म आउ एग रो व्यतीत आमे आउ जते सब सेल अच्छे आम बॉडी रे सेगुड़ाक रेस्पॉन्सिबल अटंती आम बॉडी को तैयारी करने मेकअप आवर बॉडी वेरियस मसल सेल्स वेरियस सेल्स इन आवर बॉडी वेरियस ऑर्गन्स आम शरीर अंग प्रत्यंग तैयारी करने सेटा को सोमाटिक सेल कहा जाए SOMATIC सोमाटिक सेल्स CELLS। ताले ह्यूमन बीइंग जो दुई प्रकार सेल आम देखले ह्यूमन बीइंग केवल नुहे एनिमल मानकर टू टाइप्स ऑफ सेल सेटा होची गोटे जर्म सेल GERM CELL जर्म सेल आ गोटे होची सोमाटिक सेल। तो जर्म सेल माने साधारणतः रेस्पॉन्स जो टेक पार्ट करते रिप्रोडक्शन रे एबे जो क्लोनिंग रे आम देखले देख गोटे तो जर्म सेल नहीं चंदी सेटा हला ए जो एग आ गोटे नहीं चंदी सोमाटिक सेल ये सोमाटिक सेल टा कोठु कलेक्ट कले फ्रॉम मामारी ग्लैंड MAMMARY मामारी ग्लैंड टा जो स्तन ग्रंथि बोली कहवा ओडिया रे आ हिंदी रे स्तन ग्रंथि कहा जाए जो मिल्क फॉर्मेशन नहीं थाए मदर मानकर ता भितर जो ग्लैंड थाए आउ ये मिल्क सिक्रेशन पे रेस्पॉन्स थाए एथरु जो सेल टा आनिले से सेल रो मिडिल जो न्यूक्लियस अछि से न्यूक्लियस टा नेकी पुट करथिले एठी एग सेल रो न्यूक्लियस रे तापरे एई एग सेल टा को आमे नेकी एई जो फीमेल ठारु आमे आनिथिले फीमेल जो शिप ठारु ताहार यूटेरस भितर ताको इम्प्लांट करदले जो जगह रे आमे देखिथिले जो या पूर्व डिस्कस करथिले जोठी से जो बेबीटा धीरे धीरे ग्रो होता है तो देखागला कि यहाँ धीरे धीरे ग्रो होला एवं डॉली जन्म होता सेठू। ओके एबे नेक्स्ट लास्ट पैराग्राफ देखिबा सिंस डॉली सेवेरल अटेम्प्ट्स हैव बीन मेड टू प्रोड्यूस क्लोन मैमल्स ए डॉली परठारु बहुत गुड़े सब चेष्टा कराई अटेम्प्ट माने जो चेष्टा करवा ता करा जाईची गोटे क्लोन मैमल तैयारी करने हाउएवर मेनी डाए बिफोर बर्थ किंतु दुर्भाग्यवश बहुत गुड़े जन्म हवा पूर्व मरी जाती और डाए सुन आफ्टर बर्थ कि जन्म हवा पर मरी जाती। द क्लोन मैमल्स आर मेनी ए टाइम्स फाउंड टू बी बोर्न विथ सिवियर abnormalities। आ ये जो क्लोन एनिमल माने साधारणतः देखा जाए बहुत समय जो जन्म होते आबनर्माल रे जन्म होती नॉर्मल कहले साधारण बा सीधा डायरेक्ट आबनर्माल कहले असाधारण भाव इन हिंदी विकृतियाँ क्लोन वाले जंतुओं में अक्सर जन्म के समय अनेक विकृतियाँ होती है। एबे ये चैप्टर पूरा कंप्लीट हो जाए नेक्स्ट वीडियो रे आमे व्हाट यू हैव लर्नड डिस्कशन करवा देख ये डिस्कशन कले ना ए बहुत गुड़े डेफिनेशन हमको मिल जाव बहुत गुड़े शॉर्ट क्वेश्चन आंसर भी ए मिल जाव मुझे आंसर गुड़ाक एवं तार शॉर्ट क्वेश्चन कौन हम से नेक्स्ट वीडियो रे डिस्कशन करदेवा। इफ यू आर न्यू इन आवर चैनल प्लीज सब्सक्राइब आवर चैनल एंड प्रेस ऑन बेल आइकन। Keep learning, stay connected. Soon we will meet in a new video. Till then, thank you, bye bye, and take care.